भाई तो मारे ये कैसे भोजन तो मुंह में डालती ठीक सो में। भाई खांसी ज्यादा हो रही। अरे गयो कहाँ ने? हाथ थारी बहन की चोर। ये तो मेरे काबू नहा रही तो बाप के ही काबू आएगा। मो तो बाबा बुलाना ही पड़ेगा। क्या डॉक्टर बुलाना पड़ेगा क्या बाबा? अच्छी खासी हुई क्यों? हम परेशान कर रखे हैं। अभी जाऊं बाबा बुला के लाऊं। ये नहीं पढ़ो रहे हो? अरे बाप मैं परेशान कर जो आने तू चुन्नाक मुन्ना खासी हो रही है। कभी वो बैठक के ऊपर पहुंच जाओ कभी टावर में लटक जाओ। ये बना संभल लो चल आ जाओ डॉक्टर दिखा। चल मैं ही देखूंगा। मुंह पे बिना देखे जाएगा तो डॉक्टर बुलाऊंगी। जब डॉक्टर से बुलाना पड़ेगा। पढ़ो कहाँ हो रहा छोरा? कहाँ गयो? उतारनी मेरे कुड़े खाती हो रही। अरे एक काम कर वो डॉक्टर झटका फोन कर दे। वही सही कर सके हम पहला हो रहे। आपके कहाँ गयो? तेरा कंधान पे मेरे सुने तुम हमार तू। अरे आई तो डॉक्टर झटका ली फोन करे। छोरा तो यार बांध दे। मैं फोन कर लूँ। डॉक्टर बेटा मैं फोन मिला रहा हूँ डॉक्टर। हेलो। हाँ भाई डॉक्टर मेरे छोरा ठीक कर जा। हम तो दोनों बाप बेटा बावड़ कर रखे हैं माने। कदी छत पर चढ़ जावे कदी लेटरिन बाथरूम में खांसी सु बावड़ हो पड़ो। छोरा जल्दी आ जा तू। हाँ आ जा। तू डॉक्टर आ रहा हूँ मैं जा रहा हूँ काम में थोड़ा सा उजीना तक जा रहा हूँ। ठीक है ना? वो पैसा वैसा आप दे दियो खाली उस तुम अपना हो फोन कर दियो। भाई मैं बंद हो पड़ो अब रुक जाएगा। ठीक हो छोटे। A few moments later. अबे जल्दी बोल। भाई को डॉक्टर भी आके ही ना दिया। आधी घंटा होगा और हम ना अल जाके चलो खुद जार होएगा। मैं लोन दिया बस। चल मैं चलते चला डॉक्टर चल। A few moments later. रुकी ना रही। हाँ अबे फिर टट्टी क्या है? लूज मोशन है वो। टट्टी उठा रहा क्यों नहीं? फिर दवाई दे दो जी। तो दवाई लेगा। हाँ। तो एक दिन से लग रही है भाई। ये तो 3-4 दिन से रुकी ना रही। तो रुकी ना रही। हाँ जब बग पड़ रहा तू हम लेटरिन में लो। हाँ जल्दी गे बच्चे लेटरिन में ला आ ला दे इसके लिए सुबह शाम पे लियो। हाँ ठीक है जल्दी। ठीक है भाई साहब रुपया दे दे। ये बिना दियो तने कहाँ दवाई है? ये ला जल्दी समझाई बिना ढंग से आ जा समझाऊंगा। इधर बैठा मोटी पाक चल भाई यार मुझे भाग को तो यार क्या तो डॉक्टर यार एक तू भाग बैठ तू तुझे बैठ को ना तू दवाई ले गए। भाग गया यार तू देख क्या मैं तू 6 ढक्कन पीनी सुबह शाम तो है। अगर तेरा ज्यादा टट्टी आवे है ना टट्टी क्या लूज मोशन ज्यादा हो में तो हाँ गुजरन में ही है ना। हाँ। तो यहाँ पहन लियो डायपर है। हाँ। कोई बात ना गुजरन सोयो और यहाँ पहन कोई दिक्कत ना। ठीक है या में रह जाएगी। क्या रुपये हो गए? यह हो गए तेरे 50 और 50 की दवाई 100 हो गए भाई। ठीक है खाता में लिख लिया। खाता में ऐसे तो टट्टे खाता में लिख लिए। तू कह दिए को मोसू कहाँ तक लिखो मैं रुपये ना जल्दी डाल घर जा। चल आ जाओ कहाँ तू। भैया तो गए उधर से डॉक्टर को कहा चल रहे उतर जाना हिड्डी खाने ज्यादा शौक लगे तो या पहले अंडा पड़ेगा। चल खड़ो कर ला लिया। खड़ो कर कहाँ हो रहा है? खड़ो कर यार। गया कहाँ? डॉक्टर साहब कहाँ गए? अबे तू ये तो पता यहाँ ही तो पता ना किस बीमारी इंसान को लिया यार तुम यहाँ। चलते ना चल जा डॉक्टर कहाँ पक्का भी तेरा आया मतलब यहाँ में पानी अरे बेकार से देखे। अरे साइकिल के ऊपर पड़ा देख भाई आ जाओ। भाई जल्दी आ जाओ। लिया आनिया क्या मरीज या है जन पतो ही ला हमने तो और भी देखने हमने। भाई ना तुम यार भाई डॉक्टर साहब मेरे पे ना पकड़। अब यहीं हाथ लगाऊंगा कभी खून भाग जाएगा। भाई मैंने ले जा रहा मैं तो अपने घर ले जाऊंगा। तू बिना बात की परेशान तो और मरीजन देख ले। मैं ले जा रहा हूँ घर को।
क्या मेरे बाप आएगा ना वही दिखा के ले जाएगा वेट पे ना ले जाए जा आई लातन को बहुत ही बातन सुना माने वो देख ने हमें जूते खींच के जा यार तू आएगा तारी बहाने के आप तो ही ना हम तो घर चल जाएंगे और मरीज देख रहे हैं हमने इन्हें टाइम लगा दिया 1 घंटा लगा दिया हम ही ना क्या नहीं जा या हूँ ले जाओ पर लो भाई वो पर डॉक्टर पे हम तो जा रहे हैं घर लो पता ही ना हम इनकी मरीज जाओ